अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज वेब में एक बार फिर से खुशामदीद। आज की वीडियो ख़ास तौर पर सिंध पुलिस जूनियर क्लर्क में उन उम्मीदवारों के लिए जिन्होंने शहीद कोटे पर अप्लाई किया था, तो उनके लिए खुशखबरी है कि टाइपिंग टेस्ट की तारीख़ों का ऐलान कर दिया गया है। वीडियो पर मज़ीद बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल नॉलेज वेब सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इस तरह की मज़ीद अच्छी अपडेट्स, लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। स्क्रीन पर नज़र आने वाला लेटर DIGP इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न जनाब हातिम हुसैन रिंज साहब ने 11 दिसंबर 2020 को शहीद कोटा में अप्लाई करने वाले उम्मीदवारों के टाइपिंग टेस्ट शेड्यूल के हवाले से जारी किया है। ये लेटर सिर्फ शहीद कोटे पर जूनियर क्लर्क के उम्मीदवारों का है। शहीद कोटे पर टाइपिंग टेस्ट के लिए 168 उम्मीदवारों को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। शेड्यूल स्क्रीन पर आपके सामने है, जिसमें कराची रेंज की 14-15 दिसंबर को टेस्ट है, हैदराबाद रेंज की 16-17 को टाइपिंग टेस्ट, और बाकी रेंज के शेड्यूल भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। शेड्यूल में तारीख़ के साथ टेस्ट टाइमिंग भी लिखी गई है कि किस वक्त आपने पहुंचना है, और हर रेंज के शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों की तादाद भी लिखी गई है। बताई गई तारीख़ और वक्त के मुताबिक आपने पूरी तैयारी के साथ अपनी टाइपिंग टेस्ट के लिए पहुंचना है। टाइपिंग टेस्ट के बारे में जैसे आपको इल्म भी है कि इंग्लिश की स्पीड पर मिनट 30 वर्ड्स और उर्दू और सिंधी की पर मिनट 20 वर्ड्स होनी चाहिए। दूसरी रिक्वायरमेंट की बात करूं तो आपके इल्म में ही है कि किसी भी रिकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट का सर्टिफिकेट, MS सर्टिफिकेट होना भी लाजमी है। स्क्रीन पर आपको जो नंबर नज़र आ रहे हैं 300 वाला, ये इस्टेब्लिश ब्रांच के सीनियर क्लर्क इमरान अली सोमरो साहब का है, जिस पर आप मदद या रहनुमाई के लिए रब्ता कर सकते हैं। और इसके बाद जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये उन शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों की लिस्ट है जो टेस्ट के लिए जिनको बुलाया गया है, जिसमें कराची रेंज के भी शामिल हैं, हैदराबाद रेंज के, सक्कर रेंज के, मीरपुर ख़ास रेंज के। ये सारे शहीद कोटे पर अप्लाई करने वाले उम्मीदवारों के शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का डेटा है। तो ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट। अगर आप चाहते हैं कि जॉब्स रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। रब्बे जुल जलाल हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह हाफ़िज़।